अरे अरे देखो क्या चीज पड़ी हुई है। अरे ये तो वही ट्रैक्टर है जिसके लिए मेरा भाई 2 दिन पहले रो रहा था। पर ये ट्रैक्टर तो बहुत गंदा हो गया है। इसे घर ले जाता हूँ और अच्छे से साफ करके अपने भाई को दे दूंगा और मेरा भाई खुश भी हो जाएगा, क्योंकि इस ट्रैक्टर के लिए मेरे भाई को बहुत मार पड़ी है, जिसके कारण मेरा भाई रो रहा था। पर इसे धोने में थोड़ा समय लगेगा। तब तक मेरे भाई के लिए आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और थोड़ी देर मशक्कत और मेहनत करने के बाद इस ट्रैक्टर को धो ही देता हूँ, जिसे देखकर मेरा भाई खुश हो जाता है।